अच्छा ये जी रेसलर हैं, इनका नाम खीज़र है और ये हमारे पास कंप्लेन के साथ आए हैं कि इनके शोल्डर में पेन है। अगर हम इनके शोल्डर की साइड टू साइड स्ट्रेंथ को चेक करें तो ताकत रखें, नीचे नहीं जाने देना। ये साइड आपकी वीक है और साथ पेन भी हो रही है। एग्जैक्ट किस जगह पे पेन हो रही है? ठीक है, फिर पावर रखें, नीचे नहीं जाने देना। ठीक है, दूसरी साइड दिखाएंगे, पावर रखें, नीचे नहीं जाने देना। ये काफ़ी मजबूत है, मैंने अपना पूरा ऊपर लीन हुआ हूँ, इस पर नीचे नहीं जा पा रहा मैं क्योंकि ये शोल्डर मजबूत है, लेकिन हाँ इसमें पेन भी नहीं है, इसमें पेन की वजह से नीचे चला जाता है। होता ही है नॉर्मली जब भी हम स्पोर्ट्स के जितने भी रेसलर्स को देखते हैं या किसी और स्पोर्ट्स का जो एथलीट है जो शोल्डर की पेन के साथ आता है, तो उसकी जो मेजर वजह है वो ये देखी जाती है कि इनके नेक में स्ट्रेटनिंग होती है और फॉरवर्ड हेड कैरीज। अगर आप देखें, कान जो है हमारे शोल्डर से आगे है, ये इधर होना चाहिए। इसकी वजह से जब ये इधर होगा तो नर्व सप्लाई हमारे शोल्डर को, ये रोटेटर कफ को, ये सारे मसल्स को बेहतर जाएगी। लेकिन जब कान आगे चले जाता है, हमारी मसल कंप्रोमाइज़ होती है, नर्व कंप्रेस होती है और फिर शोल्डर के अंदर जो मेन रोटेटर कफ का मसल है सुप्रास्पिनेटस, उसके अंदर इंपिंजमेंट आ जाती है। तो अक्सर मेरे पास जितने भी स्पोर्ट्स के पेशेंट क्लिनिक में आ रहे हैं वो इसी इंपिंजमेंट के साथ आ रहे हैं। इसकी ट्रीटमेंट के अंदर हम करते ये हैं कि सबसे पहले तो हम इनकी नर्व सप्लाई जो कि सुप्रास्पिनेटस को जाती है हमारी नेक से, उसको रिस्टोर करने की कोशिश करेंगे और नेक की एडजस्टमेंट करेंगे। फिर इनकी दोबारा से स्ट्रेंथ चेक करते हैं कि बाद में क्या फ़र्क पड़ता है। फिर से ये थोरेसिक को मैं ज़रा एडजस्ट कर रहा हूँ ताकि थोरेसिक की मोबिलिटी इंप्रूव हो। अब ये मैं इनकी फर्स्ट 4 रिब्स को एडजस्ट कर रहा हूँ ज़रा। फर्स्ट और सेकंड रिब को मैं ये सीधा लेटेंगे। अच्छा, अब ये इस टाइम मैंने इनका नेक, आप देखें मैंने इनकी नेक को थोड़ा सा एक्सटेंशन में आगे की तरफ लेकर आया हूँ। आपने नीचे नहीं जाने देना, ताकत रखनी है। अब अगर ये ताकत रखते हैं तो ये इसको नहीं होल्ड कर पाते, ठीक है। लेकिन जैसे ही मैं गर्दन को एक्सटेंशन में लेकर जाता हूँ, अब ताकत रखें, नीचे नहीं जाना देना। अब इनके शोल्डर में पहले से ज़्यादा मजबूती है, फोर्स मैं उतनी अप्लाई कर रहा हूँ। इसकी वजह ये है कि वो गर्दन जैसे आगे रहती है तो शोल्डर के अंदर नर्व सप्लाई में रुकावट आ जाती है, जिसकी वजह से पेन भी और इस तरह की वजूहत हमें होती हैं। तो इस टाइम मैं ढीला छोड़ दूँ, शोल्डर को मोबिलाइज कर रहा हूँ, थोड़ा सा सॉफ्ट टिश्यू जॉइंट मोबिलाइज हो जाए, ठीक है। इसको अपनी तरफ खींचेंगे, ये ढीला, फिर ढीला, फिर ढीला, फिर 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 हाथ दोनों इधर रखेंगे, दूसरा भी ये, नाक से सांस बाहर निकालेंगे, ठीक है। अच्छा जी, ये मैं सर्वाइकल डीकम्प्रेशन कर रहा हूँ इस टाइम। अल्लाह, ठीक है, बिल्कुल गर्दन रिलैक्स्ड, बिल्कुल नरम। दूसरी तरफ बिल्कुल गर्दन रिलैक्स, बिल्कुल नरम। नीचे हो जाए थोड़ा सा, ये अब लेटेंगे, सांस बाहर, बस। अब बैठेंगे जरा, पाँव उस तरफ, ये बाजू पूरा ऊपर उठाइएगा, ठीक है। ये बाजू हाथ पीछे लेकर जाइएगा, ये इधर रखें, कमर सीधी, ढीला,
होनी सीधी। इस बाजू को ऐसे मुक्का ऊपर की तरफ लेके जाना है, लेके जाएं, ढीला, फिर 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 लेके जाएं, ढीला। बाजू पीछे को लेके जाएंगे, ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, करें करें करें, करते रहे करते। ठीक है। अच्छा जी, हमने इनके सॉफ्ट टिश्यू मोबिलाइज कर लिए, नर्व सप्लाई के ऊपर काम किया, एडजस्टमेंट की और कोशिश इनके कर्व को रिस्टोर करने की। अब देखते हैं कि हमारी पावर में क्या डिफरेंस आता है। पावर रखें ज़रा, नीचे नहीं जाने देना। स्ट्रेंथ में पहले से फ़र्क है, लेकिन पेन के क्या हालात हैं उधर, ये है ज़्यादा है, कम है, या सिर्फ एक्टिव हुआ है? थोड़ा सा बेटर है। पेन में कमी है और स्ट्रेंथ में काफ़ी बेहतरी है फ़िलहाल। और ये इसलिए बेहतरी है कि मैंने मसल्स को थोड़ा सा एक्टिव किया है और थोड़ी सी नर्व सप्लाई ओपन किया है। लेकिन जब तक हम इन मसल्स की प्रॉपर स्ट्रेंथनिंग पे काम नहीं करते, इस तरह रहेगा। साथ आपको थोड़ी सी एक्सरसाइज ऐड करवाते हैं, ताकि ये जिन जिन मसल्स को एक्टिव करने से पेन में कमी आई है, ये मसल परमानेंट ठीक तब रहेंगे जब इनकी स्ट्रेंथनिंग होगी और शोल्डर अपनी जगह पे स्टेबल रहेगा। यही